Hi everybody, I wanted to give you an idea of the kind of stuff you can do for structuring. I first thought I'll carry all this and show. That was not possible in the flight. So now I made a little video and I'll put it up as a slide so that you can see. So for very young kids, you could have toys like these, and like this. So all of these reinforcers like this. I'll just switch it off. It's too much noise. I just wanted to show you. Okay, so you could have toys like these. Okay, this is to keep them actively engaged. Like people say, behaviors don't get corrected. That's because we don't have enough stuff for our children to keep them engaged, to tell them that my cupboard has so much of, variety. And if you listen to me, then you get something out of all that. And this is just only so much because the table will not take more. But I just wanted to give you an idea. So if you have leisure time cupboards with yourself and you structure your environment in a way, there is no way the child will not listen. So, this is like a big book, and for all the kids, my students have torn it almost, the ones who like it. So for all the kids who would like to go through the, they like the touch and feel of big books, you could use something like this. Yeah, you could have something like this, and then that could be used as a reinforcer and say that, okay, now that you have listened well to mama. And then of course our favorite are sketch pens and various kinds of, you get these mota wala crayons which you can wear in your fingers and stuff like that. Some of it I'll try to carry. Others, of course, this could be a counting activity where you put in the beads. This is the blue tag, so you would attach something. Let's say, for example, if this was a number and you attach it here and you say, okay, these many numbers now feed inside. So like this. So these are the activities, kind of leisure time activities, then stuff like this. Okay, so you can give the kid now 10 minutes, you will sit and do this while I will rest. Then who's hiding, kind of stuff. Okay, so you want to find this hen, so you go ahead and you find the hen like that. So then some more of who's hiding. So this is a concentration builder also, and it will help the kid. For the older ones, okay, so two kids can be, you can get them to sit and play with a a cobra. So the guessing game, like I've posted stuff on already on my YouTube channel about the older kids, like my son and some other kids playing. So like, you don't say the word cobra, but you say, and you could play it with your child and infuse a lot of energy around it and say that, okay, so what is it? That is a snake. It is poisonous. It has fangs or teeth, so it gives you an opportunity to develop language also. And it is poisonous. And it's a snake. And what's the name? And it's black in color. And the child is guessing, so it's also adding to their vocabulary. So similarly, you can do a lot of things. You can say, okay, now the answer is cobra. Go up on internet, find out about cobra, write a passage. If the child is grown up enough, there is no question, behaviors will come if you will get them engaged. Our problem is our kids are not so actively engaged. Now stuff like this. Okay, I've kept it pulled down. Let me turn it around. So spelling maker. So this is something they can do on their own. So you've got them some spellings, and you're saying, okay, now you do the spelling. So it is a L, I, O, and N. That makes a lion. So like this. And then the counting book, which you can give to the kid. And you can say, okay, 9. So out of these, you paste 9. So you pull it out and you go, 1, 2. And they enjoy this activity. There's glue tack at the backside. So like this, and they will paste. I will not take too much time. The video will be too long otherwise. So 9 of these over here, like this. So books like these are self-sustaining activities, so that you're not all the time, they're not on your head. You have space to breathe. Okay, so like this. So this, all such stuff, if you create, then these dying blocks, you can even give them, khali khud baithe ho, ghar bana lo isse. And for the younger lot, all of this stuff and this stuff, and then the color match here. So you're matching this, and then I got some laminated sheets, which you can also get laminated and say, okay, write few lines about it.
हाय श्रद्धा, वेरी क्विकली मैं आपको दिखाती हूँ क्योंकि मेरी भी क्लास है फिर इसके बाद में, तो फिर नहीं तो और लेट हो जाएगा। तो जैसे इस तरीके की स्टैम्प्स या ऐसा कुछ सामान आप ले सकते हो, जैसे इसके ऊपर आपने कलर लगाया और बच्चे को बोला वाओ ये करेंगे, देखो अच्छा है ना, नाइस। हो सकता है बच्चा पसंद करे, हो सकता है बच्चा देखे भी ना उसकी तरफ कि क्या कहेगा, नाइस मुझे नहीं चाहिए। तो नहीं देखेगा तो कोई बात नहीं, हम ट्राई करते रहेंगे। फिर इस तरीके की चीज़ें ये मार्केट में मिलती हैं, ये आपने अच्छा किया ना, अच्छा बताओ आपको कौन सा वाला पसंद है, ये वाला वेरी गुड, अच्छे से कलरिंग करेंगे, शाबाश शाबाश मामा, ये देगी देखो ये वाला देगी, वेरी नाइस, अरे वाह मेरा बच्चा। मतलब आपको एनर्जी एक्साइटमेंट सब ऑन रखना पड़ेगा। फिर ये इस तरीके की चीज़ें हैं, ये आप एज रीइंफोर्सर्स यूज़ कर सकते हो। फिर यहाँ पे मेरे पास एक लाइट एंड साउंड का कप है, लाइट का कप है, देखो अभी यहाँ रोशनी बहुत है तो शायद पता ना चले, पर समझने की कोशिश करना। ये देखो वाओ, ये चलाए मामा, ये चलाए, चाहिए आपको ऐसा, नाइस। ये अमेज़ॉन पे कहीं पर भी आपको मिल जाएगा, तो ये इससे क्या है कि वो भी इंटरेस्टेड होएगा। अच्छा जब भी अच्छा काम करेगा मेरा बच्चा, ये मामा ये बजाएगी, देखो ये। फिर यहाँ ऐसी ऐसी बुक्स हैं, कोई ना कोई आप इस तरीके की, कौन सी वाली बुक मेरे बच्चा को पसंद है, अच्छा बोलो, ये चाहिए, ये चाहिए, अच्छा क्या चाहिए, अच्छा यहाँ पे पता है कैट वाली भी बुक है, ये देखेगा बेटा मेरा, देखेगा, देखो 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 इसमें, देखो कैट को क्या हुआ। देखो किसी भी रीइंफोर्सर में जब तक एनर्जी नहीं डालोगे, जब तक शोर नहीं डालोगे, बच्चा नहीं हाथ डालेगा उसमें। अब ये इसको एज अ रीइंफोर्सर आप यूज़ कर सकते हो, तो ये आपने ऑन किया। अब ये क्योंकि मेरे घर में अभी यहाँ रूम में बहुत रोशनी है तो आपको पता नहीं चल रहा, अदरवाइज ये बहुत सुंदर सुंदर लगते हैं। तो आपने इसके अंदर वाव करना है, दक्ष को करना है, पहले ये काम खत्म करो फिर मामा देगी, गुड बॉय, कितना अच्छे से काम करने लग गया, वाव। इसके पेपर्स देखो, फ्लिप फ्लिप करो, देखो नाइस, अच्छा है ना बाबू, चलो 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 फिनिश करेंगे। ऐसे करते कराते करते कराते आपने उसको काम करवाना है। इंटरेस्ट डेवलपमेंट जो है वो एक दिन की बात तो डियर है नहीं, आपको हो सकता है जितनी चीज़ें मैंने दिखाई हैं वो सारी की सारी ना कर दें, उसको इंटरेस्ट ना आए, तो आपको और ढूंढनी पड़ेंगी। लेकिन कहने का मतलब ये है कि इस तरीके की चीज़ों से आप कर सकते हो। अब ये हो गया, वाह नाइस, ये अब लॉकडाउन खुल गया है तो आप मार्केट में जाओ, आपको देखो अलग अलग चीज़ें वहाँ पर मिलेंगी, ये चाहिए चाहिए चाहिए। अच्छा देखो कौन किसको किसको ये हैट चाहिए, किसको ये हैट चाहिए, ये पता है क्या है, ये अचीवर्स का हैट है, ये क्राउन है, कुछ तो भी, ये ग्लू, वाओ इससे काम करेंगे, इससे काम करेंगे, एक्सेलेंट। देखो दोनों नहीं लड़ना, बिहेव योरसेल्फ, तेरे नेक्स्ट चैप्टर तैयार करना है ना, तू काम खत्म कर और जा, उसको छोड़ दे, छोटा है वो। फिर यहाँ पे और चीजें, आप पेंट्स ले सकते हो, तो कलर पेंट्स की बेटा इससे मैं कुछ काम करवाऊंगी। फिर रीइंफोर्सर मतलब कोई भी चीज जो वो पसंद करे, सो दिस ऑल्सो मतलब आपके पास जो पुराने टॉयज भी हैं उनको भी हम रीइंफोर्सर की तरह यूज कर सकते हैं। इसको आपने आगे से कलर में डिप किया और फिर ऐसे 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 करके, ये जैसे पुराना कोई भी टॉय का पजल का पीस है, इस पीस को रखा इसके अंदर ऐसे ऐसे करके, वाह कितना सुंदर बन गया। तुमको बनाना है नहीं तो इसके आगे बलून लगाइए, बलून लगाइए, यहाँ से फूंक मारिए, फूंक मारेंगे बलून फूल जाएंगे, फूल जाएंगे तो वाह, फिर से करें, आप फूंक मारना बंद करेंगे बलून वापस, फिर फूल जाएंगे फिर वापस। ऐसी ऐसी टेप्स आप मार्केट से ला सकते हैं, कलरफुल टेप्स, जहाँ उसने अच्छा काम किया उसके ऊपर आपने बढ़िया सा स्टार के शेप में टेप फाड़ के लगा के उसको दे दिया। ये पूरा पैकेट जो है ये रीइंफोर्सर्स का ही है, तो इस तरीके की आप रीइंफोर्सर्स, अब ये छोटे ये सब मार्केट में मिलती हैं चीज़ें, तो उसको लेके साथ में जाइए या तो फिर आप लेके आइए। और ये इस चीज़ के लिए आप रेडी रहिए कि 8 मतलब 10 में से कम नहीं तो, अब ये स्टैम्प्स है तो उसको हम दे देंगे, चलो ये इससे ये ऐसे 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 स्टैम्पिंग करेंगे हम अलग अलग कलर्स में डाल के, तो 8 में से 10 में से 8 चीज़ें तो वो रिजेक्ट करेगा, पर हम उसको दिखाते ही रहेंगे कौन सी चीज़ तुझे पसंद है, कौन सी चीज़ से तू खेलेगा, तो उसको कोई चीज़ पसंद आ जाएगी उसको एज अ रीइंफोर्सर यूज़ करेंगे।
अब ये जैसे इनके इनको एज अ रीइंफोर्सर आप यूज कर सकते हैं। हाहा, मेरा नाम पिंकी है, पिंकी की कहानी सुनोगे? फिर उसको बोलोगे मामा सुना है पिंकी की कहानी, तभी और बीच में आप उसको टिकलिंग करोगे, कुछ करोगे, मेरा एक भाई है। तो कहने का मतलब अब आप बोलोगे मेरे पास ये वाले टॉयज तो नहीं है, ये तो आपके पास है। मैं आपको ये कह रही हूँ कि अगर लॉकडाउन है, बाहर से चीज नहीं मिल सकती, तो आपकी अपनी अलमारी के अंदर जो कुछ चीज़ें पड़ी हैं ना, उनके साथ भी आप रीइंफोर्सर बना सकते हो। और कुछ नहीं, करेला, करेला लेके उससे आपने पेंटिंग करवाई बच्चे से, भिंडी से कराई, शिमला मिर्च को ऊपर से काट लीजिए, फ्लावर जैसा कट जाएगा। इस तरीके से रीइंफोर्सर्स क्रिएट करिए आप, ताकि बच्चे का इंटरेस्ट बने। अच्छा काम करेगा ना ये, मैं हाथ में लगा के दूंगी या समथिंग या कुछ भी, ताकि उसका इंटरेस्ट बने काम करने में। इसके सिवा मेरे पास एक और वीडियो भी है जिसमें बहुत सारे और रीइंफोर्सर्स हैं। ये तो मेरे पास जो अभी यहाँ घर पे पड़े थे, बहुत लिमिटेड पड़े हैं क्योंकि सेंटर बंद है मेरा, तो जो यहाँ हैं अभी, क्योंकि अब हमारा लॉकडाउन खुला है, तो अब मैं अपनी भी बढ़ाऊँगी और लेके आऊँगी। तो आप जो है बाहर से मार्केट से लेके आइए। एक वीडियो मैं आपको और भेजती हूँ जो मेरे रीइंफोर्सर्स की ही एक वीडियो है, वो मैं अभी आपको भेजती हूँ क्योंकि इसके बाद तुरंत फिर क्लास है मेरी। आई होप आपको थोड़ा बहुत इससे आइडिया लग गया होना है कि अब इसमें क्या है। देखो, हाँ, इसके अंदर से भी आप रीइंफोर्सर्स बना सकते हो, जैसे कोई पुराने टॉयज हैं, कुछ हैं, और कुछ नहीं तो इसके अंदर एक कंचा रखो, टकड़क हिलाएंगे और उसको ऐसे उछालेंगे, उछाल के आ पकड़ा, नाइस। आपको करना है बेटा, ऐसे पुराने आपके पास में डब्बे हैं उसके अंदर इसको रखो और फिंगर में पेंट लगाओ, इसके अंदर से पेंट उसके अंदर डालो। तो आपको रीइंफोर्सर्स ऐसे क्रिएट करने पड़ेंगे, वो चीज़ें जो बच्चा पसंद करे। पुराने ट्रैश में से ये ग्लू वगैरह जो मैंने पहले भी आपको दिखाया था, स्टॉप फाइटिंग बोथ ऑफ यू। तो इस तरीके से बाकी मैं दूसरी वीडियो भी आपको भेज देती हूँ। दीज आर योर रीइंफोर्सर्स। इसके अंदर ना सैड फेस भी है, अगर किसी दिन बच्चा काम नहीं करना चाहे तो आप उसको, यू कैन स्केयर हिम ऑल्सो कि मैं अभी सैड फेस निकालूं। अदरवाइज ये क्रिस्टल्स वाले बच्चे बहुत पसंद करते हैं, तो ये मैंने एक शीट इसके साथ में रख दी है। मैं आपको क्विकली एक बस आइडिया दे रही हूँ कि कैसे कैसे आपने क्या क्या करना है। ये आपके रीइंफोर्सर्स हैं, उसकी शीट है, और एक मैंने बैज भी इसके साथ ही डाला है। जब एक्सेप्शनल वर्क करेगा तो आप उसको ये बैज लगा देंगे बच्चे को, ताकि वो इस बैज को अर्न करने के लिए बड़ा हैप्पी और एक्साइटेड रहे। सो ये मैंने आपके किट के अंदर ही रख दिया है। इसके साथ साथ अभी ये दिस इज़, अरे पर्ची मैंने उल्टी लगा दी, लैंग्वेज डेवलपमेंट एक्टिविटी, गलती से उल्टी लग गई। ओके, अब इस पैकेट के अंदर लैंग्वेज डेवलपमेंट एक्टिविटी, इस पैकेट के अंदर इस तरीके की एक्टिविटीज़ हैं जो कि मैंने पूरी एक्सप्लेन की हुई हैं, एंड मेनी एक्टिविटीज़ इन हियर। ये पैक है पूरा, तो इसके अंदर लास्ट में मैंने आपको प्रैक्टिस के लिए कुछ और पिक्चर्स भी दी हुई हैं। इसके अंदर इन पिक्चर्स के साथ कैसे काम करना है वो सारा कुछ मेंशन्ड है। फिर भी अगर आपको कोई भी कन्फ्यूजन होएगा तो आप मेरे को कॉल कर सकते हो। बाकी इन पुल आउट दीज, ये मैंने बिल्कुल हल्के हाथ से फेविकॉल से चिपकाएंगे, ऐसे ही उतर जाएंगे, सो दैट यू कैन यूज़ इट। एंड ये जो आपको जहाँ जहाँ ये सारे इन शीट्स में, स्पेशली लैंग्वेज स्किल डेवलपमेंट शीट्स में हैं, ये बच्चे को नहीं दिखाने हैं ये क्वेश्चन, ये आपके लिए है। ये आपने उससे क्वेश्चंस पूछने हैं आफ्टर उसने जो भी इंस्ट्रक्शन दी हुई है। इसमें अलग अलग इंस्ट्रक्शंस हैं, अलग अलग शीट्स हैं इसके अंदर सारे। तो उसके बाद आपने उसको देना है कि बेटा इसको फिक्स करो, एंड देन दीज आर द काइंड ऑफ क्वेश्चंस यू कैन आस्क। उसके बाद आप इसमें से साइट वर्ड रीडिंग ले सकते हैं और उससे फिर आप बच्चे को फर्दर डेवलप करके राइटिंग भी दे सकते हैं कि फिल इन द ब्लैंक्स दे दिया या कुछ दे दिया लाइक दैट। तो ये इसके अंदर सारी इंस्ट्रक्शंस हैं, फिर भी कुछ आपको रहेगा तो आप मेरे को पूछ सकते हो। सिमिलरली ये वर्ड सर्च मेजेज, इसमें तरह तरह की अलग अलग एक्टिविटीज़ हैं, कौन सी चीज़ किसके साथ जाएगी, एसोसिएटिव मैचिंग, जो भी उसकी एज के हिसाब से। इसमें से आप ये बहुत सारे साइट रीडिंग के लिए वर्ड्स फ्री टाइम में बच्चे को, जैसे यहाँ एक्टिविटी किया तो फिर कॉपी में दे दिया राइटिंग प्रैक्टिस, तो उसको एक न्यू वर्ड और न्यू स्पेलिंग्स भी याद हो जाएंगी। इसके अंदर बहुत सारे एक्टिविटीज़ हैं, स्पेल, ये फोनिक्स है बेसिकली, तो ये स्पेलिंग्स के लिए ड्रिल है। तो इसमें कुछ भी फंक्शनल नहीं है, मतलब कि आपको करना, जैसे ये वाली जो शीट मैंने दिखाई थी लैंग्वेज वाली, ये सारा फंक्शनल स्टफ था। ये फोनेटिक है, इसके अंदर कुछ फंक्शनल नहीं है, सब फोनेटिक स्टफ है।
ये आपको ये आपके पैकेट के अंदर इंक्लूडेड है। और ये फाइंड द डिफरेंस, अच्छा ये मैं आपसे तसल्ली से बात करना चाहती थी, फाइंड द डिफरेंस इसके अंदर कैसे है कि आपको बच्चे से फुल सेंटेंस या जो भी उसका लेवल है, अगर उसका लेवल फुल सेंटेंस पे है या टू वर्ड्स पे है या थ्री वर्ड्स पे, तो एक लेवल हाई में एक्सपेक्ट करना है कि बच्चा आंसर करे, और मॉडल आपको खुद करना पड़ेगा। तो आप क्या बोलेंगे, इन पिक्चर टू टू बबल्स, वन टू, इन पिक्चर वन ओनली वन बबल, इन पिक्चर वन शी इज हैप्पी, इन पिक्चर टू शी इज सैड। हाँ, मैंने इस तरीके से आपने, और इसके अंदर बहुत सारे एक्टिविटीज़ हैं अलग अलग, सो उसके ऊपर पिक्चर रीडिंग डेवलपमेंट टोटली जो है ना आपको मॉडल करके करना पड़ेगा बच्चे को, कि पहले आप बताओगे, फिर आप पूछोगे, फिर बच्चा आंसर करेगा, इस तरीके से। सो अपार्ट फ्रॉम दिस और कुछ एक्टिविटीज़ हैं जो मैंने उसमें डाले हैं सॉफ्ट कॉपी में, वो मैं आपको अलग से वीडियो बना के भेज दूंगी।